और ये ले दवाई शवाई खा ले, तुम तो बिल्कुल ही मरने वाली हो। हिम्मत हार ली है, कोशिश करो, हिम्मत करो, तुम्हें अल्लाह पाक लंबी जिंदगी देगा। खाओ ये दवाई खाओ। मैं मरने वाली हूँ, एक मेरी बात याद रखना, जब कभी तुम्हें छींक आए तो समझ लेना मैं तुम्हें बुला रही हूँ, और दौड़ते हुए मेरे पास आ जाना और मेरे साथ अपनी कब्र बना लेना। Wife died. अरे यार छींक मारना क्यों रोक रहा है? मारता हूँ, अभी जोर की नहीं आई। तो यार छींक मार क्यों, क्या करता है तू, पागल है? यार तुझे नहीं पता, इसमें भी एक राज है। चल तेरी मर्जी है, इस तरह तो तेरी रगे पड़ जाएगी छींक को रोक रोक के, तू मर जाएगा मुझसे। छींक ना मार के मैं मरूं ना मरूं, अगर मैंने छींक मार ली ना फिर मैं जरूर मर जाऊंगा। क्या अहमक वाली बातें तू कर रहा है? ओ यार तो यार तू अजीब बंदा है, छींक नहीं मारता, रोके रखा है, घंटा हो गया है तुझे। अच्छा बात ये आप तुझे बतानी ही पड़ेगी, अब क्या करूं, तू नहीं छोड़ रहा। मेरी बीवी कहती थी जब भी तुम्हें छींक आए तो समझो मैं तुम्हें बुला रही हूँ। तो इसमें कौन सी परेशानी वाली बात है? तेरी बीवी है, तुझे बुला रही, खुशी खुशी जाए उसके पास। अरे पागल, वो मर गई है, वो कहती थी जब भी मुझे तुझे छींक आए तो समझ लेना मैं तुझे बुला रही हूँ। इसका मतलब वो मुझे कब्र में बुला रही है, कैसे छींक मार लूं? होए होए होए, बड़ी खतरनाक थी तुम्हारी बीवी। अब तुम्हें समझ आई ना, मैं छींक मारे बिना मर सकता हूँ पर छींक मार के नहीं मरूंगा।